हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर चैनल अपस्केल साइंस। और आज हम बात करेंगे 2021 में दिए गए आईजी नोबेल प्राइजेस के बारे में। फ्रेंड्स, इफ़ यू आर न्यू टू दिस चैनल, प्लीज़ डू लाइक एंड सब्सक्राइब द चैनल फॉर गेटिंग मोर इंफॉर्मेशनल वीडियोज़ रिलेटेड टू लॉट्स ऑफ नॉलेज। बात करते हैं दोस्तों, ये बात है अफ्रीकन कॉन्टिनेंट के एक देश नामीबिया की। वैसे तो नामीबिया का नाम सुनते ही आपके मन में नामीबियन डेजर्ट, यहाँ की ट्राइबल वेल्थ और यहाँ के खूबसूरत नज़ारे याद आते होंगे, लेकिन इस सब के साथ साथ एक और भी ख़ास बात है इस खूबसूरत देश के बारे में, और वो है यहाँ पाए जाने वाले राइनोज़। राइनोज़ यानी कि गैंडे। जी हाँ, इस देश में दुनिया के टोटल राइनोज़ की 1/3 पॉपुलेशन पाई जाती है, जो कि अप्रॉक्सीमेटली 5500 के आसपास है। और उसके कंजर्वेशन और जेनेटिक डाइवर्सिटी को बढ़ावा देने के लिए उसे इस देश के कई एरियाज में ट्रांसफ़र किया जाता है। अब आप कहेंगे कि इसमें नई बात क्या है? नई बात यह है कि इनको ट्रांसफ़र करने के लिए ट्रक्स, रेलवेज या शिप्स का नहीं, बल्कि हेलीकॉप्टर्स का यूज़ किया जाता है, जिसमें इनको पैरों से बांधकर उल्टा लटका कर शिफ्ट करते हैं। चौंक गए ना? आइए देखते हैं कैसे किया जाता है ये सब। मैं भी चौंक गया था। सबसे पहले राइनो को ट्रैंकुलाइजर देकर, ये ट्रैंकुलाइजर इनको एक ट्रैंकुलाइजर गन से दिया जाता है, जिसमें इनको बेहोशी की मेडिसिन इनकी बॉडी में ट्रांसफ़र की जाती है। बेहोश हो जाने के बाद इनके आईज को और इनके पैरों को अच्छे से बांधकर हेलीकॉप्टर से उल्टा लटकाकर लिफ्ट किया जाता है, और वो भी खुले आसमान में। जी हाँ, मजे की बात यह है कि इस काम के लिए नोबेल प्राइज दिया गया है। नोबेल प्राइज, ये जो पहले वाले नोबेल प्राइज है इनकी बात नहीं हो रही है, हम बात कर रहे हैं आईजी नोबेल प्राइजेस की। अब बात कर लेते हैं थोड़ा सा कि भाई आईजी नोबेल प्राइजेस क्या होते हैं। देखिए, आईजी नोबेल प्राइजेस स्टार्ट किए गए ईयर 1991 में, और ये साइंस के उन डिस्कवरीज, इन्वेंशंस के लिए या नए कामों के लिए दिए जाते हैं जो कि देखने में भले ही छोटे लगें, लेकिन होते बहुत ही रोमांचक हैं। ये पहले तो आपको हंसाते हैं, गुदगुदाते हैं, लेकिन बाद में सोचने पर मजबूर करते हैं। फ्रेंड्स, इस साल के ट्रांसपोर्टेशन कैटेगरी का जो अवार्ड है वो दिया गया है रिसर्चर्स की एक टीम को, जो कि बिलोंग करते हैं यूएसए, यूके, अफ्रीका और कुछ और कंट्रीज से, जिन्होंने ये पता लगाया कि नामीबिया में जिस तरह से राइनोज को उल्टा लटका करके खुले आसमान में एक जगह से दूसरी जगह पर ट्रांसफ़र किया जाता है, तो क्या इसकी वजह से उनकी हेल्थ पर कोई इल इफेक्ट या उनकी सेहत को कोई नुकसान तो नहीं पहुंचता है। और इस रिसर्च में उन्होंने पता लगाया कि शॉर्ट डिस्टेंसेस तक ले जाने के लिए कम से कम उनकी बॉडी को किसी तरह का कोई नुकसान नहीं होता है। फ्रेंड्स, एक बात और बताऊंगा जो आप में से ज़्यादातर लोग नहीं जानते होंगे। 2020 का आईजी नोबेल प्राइज़ हमारे प्राइम मिनिस्टर मिस्टर नरेंद्र मोदी को भी दिया गया था। फील्ड क्या थी? फील्ड वॉज मेडिकल एजुकेशन। और उसमें ऐसा बोला गया था कि जो हमारे पॉलिटिशियंस हैं, कोविड के इम्पैक्ट को कम करने के लिए मेडिकल साइंसेज या डॉक्टर से ज़्यादा इफेक्टिव पॉलिटिशियंस हो सकते हैं। यही थी थीम उसकी। फ्रेंड्स, इसी तरह के यूज़फुल और नॉलेजेबल वीडियोस को पाते रहने के लिए प्लीज़ डू लाइक एंड सब्सक्राइब द चैनल। थैंक यू फॉर वॉचिंग द वीडियो एंड हैव अ नाइस डे।